बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सबसे पहले आप इंजन की आवाज़ सुने। आवाज़ सुनी आपने? 2022 मॉडल ये 125 है और ये भाई आवाज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशान है। ये मैकेनिक के पास गए और जाके इन्होंने आवाज़ चेक कराई, वो बोल रहे थे कि इसकी केम गरारी की आवाज़ है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आप खुद घर में कैसे ये आवाज़ ठीक कर सकते। अगर पहली दफ़ा मेरे YouTube चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर फेसबुक पेज पर हैं तो फॉलो कर लें, वीडियो को लाइक कर दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो भी आपको मिल सके। तो अब मैं चलता हूं दोस्तों, आपको बिना टाइम दे के बताता हूं कि कैसे आप इस आवाज़ को खुद घर में ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको करने के लिए ये हमने एक हेड वाला बोल्ट खोलना है। आप घर में खुद भी खोल सकते हैं। 12 नंबर के जो है पाने से हम इसका बोल्ट खोलेंगे। बिल्कुल आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये हम खोल लेंगे इसको। वीडियो का आपने कोई पार्ट स्किप नहीं करना, वीडियो आपने अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करनी। तो ये देखें दोस्तों, बोल्ट हमने बाहर निकाल लिया। अब करना ये है कि हमने जो है ये वाली पिन की रुख चेंज करना है। पहले हम पिस्टन टॉप पे करेंगे। तो दोस्तों हमने ये वाली पिन जो है इसका रुख चेंज करना है। ये देखें, हमने जिस जगह पहले चल रही है इसको घुमा के हमने दूसरी साइड पे करना है। ये देखें, बिल्कुल फ्री में मैं आपको घर में जो है इंजन की आवाज़ ठीक करने वाला तरीका बता रहा हूँ। आज से पहले आपने जो है इस तरह की वीडियो नहीं देखी होगी, ये फर्स्ट टाइम आप देख रहे होंगे। तो ये हमने साइड चेंज कर दी। ये बोल्ट हमने दोबारा वापसी लगा देना इसी जगह। अब दोस्तों अभी आपने वीडियो नहीं छोड़नी, वीडियो जो है आपने अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करनी है ताकि उनका भी फ़ायदा हो अगर वो इस मसले के लिए परेशान है, क्योंकि मैकेनिक इस मसले के लिए हज़ारों रुपए ले लेते। तो मैं आपको बिल्कुल फ्री में बता रहा हूँ। ये बोल्ट ऐड करने के बाद हमने जो है इसको हल्का सा चोट लगा देंगे। ये देखें, अब फिर से हम बोल्ट ऐड कर देंगे और अब हम बाइक को दोबारा करने लगे स्टार्ट। तो दोस्तों आप देख सकते हैं माशाल्लाह बाइक की आवाज़ बिल्कुल 0 मीटर की तरह हो चुकी है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनका भी फ़ायदा हो। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, अब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।